देशवासियों, हम चूतिए थे जो हिंदुस्तान से पंगा लिया। अब हमारी रोजी रोटी छिनने वाली है। फिर भी चिंता ना करें, हिंदुस्तान वाले कुछ दिन बाइकआउट खेलेंगे और फिर सब कुछ भूल जाएंगे। और फिर वापस हमारा सामान माल ऐसे ही बिकेगा और कुछ नहीं है। हाय आ गए आप लोग। तो स्वागत है आप सभी का। और सबसे पहले तो इंडियन आर्मी के 20 जवान जो शहीद हुए उनको भावपूर्ण श्रद्धांजलि। खड़े हो तो बैठ जाइए, बैठे हो तो लेट जाइए, लेटे हो तो और लेट जाइए, कुछ भी कीजिए पर एयरफोन लगा लीजिए। क्या है ना, शादियों में सालियां और मेरे वीडियो में 2-4 गालियां ना हो ना, तब तक भाई मुझे खुद को मजा नहीं आता। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। तो आज हम बात करेंगे Won bölüp gittim. Abat Abdragışpa, Abak Abdragışpa. अरे कहना क्या चाहते हो? चाइना की। माँ का भोसड़ा। ऐसी वाहियात बात करेगा ना, एक थप्पड़ मार दूंगा मैं। देश में गर्मा गर्मी का माहौल इतना है कि कुछ लोग अपना टीवी तोड़ रहे हैं, मोबाइल तोड़ रहे हैं, जला रहे हैं। तेरे पास कोई और रास्ता है? तो भाई उनसे अपना यही निवेदन है कि भाई उसका पैसा तो अपन दे चुके हैं, तो वो मत तोड़िए। बाइकआउट करने का तरीका अलग भी है। रजत, अपना टीवी है या पड़ोसी का? पड़ोसी का है भैया। हाँ तो तोड़ो रे, तोड़ो फेंक तोड़ो सब मिलके तोड़ो रे काका। चल दे लात मार चाइना की माँ का लात मारो बहन चो। न्यूज चैनल वाले खुद दिखा रहे हैं कि भाई चाइना का कोई आइटम नहीं खरीदेंगे और नीचे लिखा है #powered by Vivo। अरे देखो यार, चाइना का आइटम खरीद के चला रहे हैं। अबे हद है यार। क्या आता हूँ 5 मिनट में, मुझे भी पड़ोस वाले शर्मा जी का टीवी तोड़ना है। ए बबलू, ले पड़ोस वाले शर्मा जी का टीवी आज तोड़ ही डालते। ले चाइना का साला। नहीं यार, गुस्सा तो मुझे भी आ रहा है, पर यार एक बात बताओ, ऐसे सामान जलाने से कुछ नहीं होने वाला है। तुम आज सामान जला रहे हो और कल फिर उठ के सस्ते के चक्कर में फिर चाइना का माल तुम खरीद लाओगे। अगर हमारे वीर सैनिकों को सच्ची श्रद्धांजलि देनी है ना, तो आगे से चाइना का कभी कोई प्रोडक्ट मत खरीदना। सुन भोसड़ी के, तो यहाँ मछलियों को दाना डाल रहा है और वहाँ इंडिया वाले हमारा टीवी तोड़ रहे हैं, फ्रिज तोड़ रहे हैं, मोबाइल तोड़ रहे हैं। साले हमारे सामान का बहिष्कार हो रहा है। तू टेंशन मत ले, उनका टीवी उनका मोबाइल तोड़ने दे। वो सब तो ठीक है भोसड़ी के, पर हमारा धंधा चौपट हो जाएगा, उसका क्या? ऐसा कुछ नहीं हो। हम लोग इतना सस्ता माल बनाएंगे कि ये लोग खरीदे बिना समझ भी नहीं पाएंगे। इनको झक मारा के खरीदना ही पड़ेगा। आ जाएंगे, हम भी देखते हैं। यार हम कोई चीज़ सस्ती नहीं बना सकते, ऐसी कोई बात नहीं है, पर इतने टैक्स लगते हैं कि वो 1 रुपए की चीज़ आपके हाथ में आते आते 10 रुपए की हो जाती है। इसलिए हम चाइना से अच्छा दे नहीं पाएंगे। और करप्शन तो आपको पता ही है फिर किस लेवल का है। चाइना से इस तरीके से हम बाइकआउट नहीं कर सकते। अपना टीवी अपना मोबाइल तोड़ने से कुछ नहीं होगा। आप कसम खाइए कि आने वाले समय में आप चाइना का कोई भी प्रोडक्ट यूज़ नहीं करेंगे, और यही अपने दूसरे लोगों को भी राय देंगे और मेड इन इंडिया लिखा हुआ ही प्रोडक्ट खरीदेंगे। क्योंकि चाइना ने इतने प्रोडक्ट बना दिए कि हर एक घर में हर एक चीज़ चाइना की मिल ही जाएगी। तो मैं 50 बार बोल रहे हैं, पढ़ने निकले वाले छात्रों को राजनीति से दूर रहना चाहिए। अबे पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ, IAS बनो और देश को संभालो, लेकिन नहीं तुम्हारी गांड में चलूने। यार मैं तो बोलता हूँ ना, अपने देश में भी सामान इतना सस्ता बनाओ। अगर नहीं बना सकते ना, तो एक ऐसी मशीन बनाओ, इस साइड से आलू घुसेगा, उस साइड से सोना निकलेगा। इस साइड से आलू डालो, उस साइड से सोना निकालो। इतना पैसा बनेगा, आपको पता नहीं होगा क्या करना है पैसे, ताकि साला कोई गरीब रहे ही नहीं। और जब कोई गरीब होगा ही नहीं, तो हम सब अमीर, तो फिर एक दूसरे की तारीफ भी खुद ही कर लिया करेंगे और आत्मनिर्भर बन के हम खुद की तारीफ भी खुद ही कर लिया करेंगे। मैं पप्पू हूँ। हाँ तो भाई इसी के साथ एक हो जाए रोमांटिक सॉन्ग, ध्यान से सुनना जरा। मैंने पूछा चांद से कि देखा है कहीं मेरे यार सा हंसी, चांद ने कहा निकल लौड़े, पहली फुर्सत में निकल। इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई? हम तो यही कहेंगे कि ये सब टीवी मत तोड़िए और इसका जो भी पैसा होता है इससे अच्छा गरीबों में बांट दीजिए। और आगे से ये ध्यान रखिए कि मेड इन चाइना लिखा हुआ कोई भी प्रोडक्ट आप नहीं खरीदे, ताकि इससे टीवी तोड़ने से तो कुछ होने वाला नहीं है। अगर आप प्रोडक्ट नहीं खरीदोगे तो इससे चाइना की आर्थिक स्थिति खराब हो जाएगी और उसकी कमर टूट जाएगी। आपको क्या लगता है, हम चाइना का आइटम इतनी आसानी से बाइकआउट कर पाएंगे?
कमेंट करके जरूर बताना और अपने सुझाव जरूर देना कि नहीं कर पाएंगे तो कैसे करना है, तो कैसे करना है उसे कमेंट करके जरूर बताना। Then the bus drives away and that's when you can let the real emotion out. I was 10 times worse than this. I was a blubbery mess that... और जाते जाते एक कमेंट में लिख के बता दीजिए कहावत का जवाब। 4 चवन्नी घोड़े पे और चाइना पड़ोसी मेरे। कमेंट करके बताइए भाई। शेयर नहीं कर रहे हो यार, वीडियो शेयर करो यार। और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बाजू वाले घंटे को भी दबा दो। और तब तक खुश रहिए, आबाद रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।